वालेकुम दोस्तों उम्मीद करता हूँ सारे ठीक ठाक होंगे फिट फाट होंगे और मौसम को एंजॉय कर रहे होंगे तो आज़ाद कश्मीर का मौसम एकदम से तब्दील हो चुका है और बड़ा ही दिलकश और हसीन मौसम है इस वक्त और इन मने ठंडी ठंडी हवाएँ चल रही हैं और इस वक्त सुबह के तकरीबन साढ़े ग्यारह का टाइम है और अभी मैं छत पे खड़ा हूँ और यकीन मैंने बिल्कुल ठंडी हवाएं चल रही हैं यहाँ पे और बहुत ही मज़े का आज ये मौसम हो चुका है तो मैंने सोचा क्यों वो आप लोगों के साथ ये शेयर कर दूँ तो देख सकते हैं आप कि मेरे बैक पे बिल्कुल ग्रीनरी है हर तरफ सब्ज़ा ही सब्ज़ा है और मौसम एकदम से तब्दील हो चुका है और ये नीचे आप देख सकते हैं मेरे बैग पे क्योंकि ये खेत हैं और खेत जो हैं बिल्कुल तैयार हो चुके हैं फ़सल के लिए और बहुत जल्द यहाँ पे जो फसल की काश्त का काम शुरू हो जाएगा और फसलें यहाँ पे काश्त होना शुरू हो जाएंगी जस्ट अभी क्योंकि लोग जो हैं वो वेट कर रहे हैं क्योंकि बारिश बहुत ज़्यादा हुई थी क्योंकि जो यहाँ का जो पानी है वो जो खेतों में अभी खड़ा है वो सूख जाए और उसके बाद यहाँ पे गंदम की बुआई का जो काम है वो शुरू हो जाए तो इसलिए अभी लोग यहाँ पर इंतजार हैं जैसे ही पानी जो है बारिश का वो सूख जाता है खेतों में तो फिर वो खेती बाड़ी का जो काम है जो काश्तकारी का जो काम है वो शुरू करेंगे और इस वक्त चूँकि मकई की काश्त का काम शुरू होगा और ये देख सकते हैं आपके जो खेत हैं बिल्कुल अभी यहाँ पे पानी इन पर सूखा नहीं है इसलिए लोग वेट हैं ताकि पानी सूख जाए और फिर वो काश्तकारी का जो अगला अमल है वो शुरू करें और यहाँ पे फिर जो बवाई का काम है जो मकई की काश्त शुरू होगी वो फिर शुरू करें तो देख सकते हैं हर हाँ तरफ ग्रीनरी है और बहुत ही प्यारा और है सीन मौसम और फिज़ा माहौल है यहाँ और तो ये आप देख सकते हैं पहाड़ियों का नज़ारा आज तकरीबन तीसरा दिन है और लगातार यहाँ पर तो बारिशें शुरू हैं बारिशें हो रही हैं और इस बारिश के मौसम में बहुत ज़्यादा एंजॉय कर रहे हैं हम सब और ये आप देख सकते हैं हमारी खूबसूरत चोटियाँ और चारों तरफ़ की नज़र दौरें तो आपको सब्ज़ा ही सब्जा नज़र आएगा और मौसम एकदम से तब्दील होने की वजह से हर चीज़ आपको निखरी हुई नज़र आएगी बारिश के बाद का जो मौसम है बड़ा ही प्यारा हो जाता है दिल का शसीन और तो ख़ूबसूरत नज़ारे आँखों का इम्तज़ाज़ बनते हैं ये देख सकते हैं आपके कितना जबरदस्त व्यू है और बारिश एक मरतबा फिर से आने वाली है और यहाँ पे जो रोड की हालत है वो काफ़ी सस्ता हाल है और तक के साथ रोड पे खड़ा भी उन्हें बताया कि कोई भी गाड़ी वाला जो आने जाने वाले हैं वो आपका काम खराब कर सकते हैं तो दोस्तों आज का जो विलग है ये मौसम की सूरत हाल के मतलब था कि आपको दिखाएं कि कैसा मौसम है आज़ाद कश्मीर का तो ये आप देख सकते हैं कि बारिश एक मरतबा फिर से आने वाली है और अल्हम्दुलिल्लाह से आज चौथा रोज़ है बारिश होने वाली है रात को भी लगी रही और आज अभी सुबह के वक्त भी इन शजीज बारिश होगी तो अगला व्यू में आपको बारिश का करवाऊँगा जब बारिश शुरू होगी तो आपको सारा ये नज़ारा करवाऊँगा तो ये रोड की जो हालत है वो बहुत ही हस्ता हाल है और ये देख सकते हैं आप दरिया जो सूख चुका था बिल्कुल वो आस्ता से इसकी रवानगी अब फिर से शुरू हो चुकी है और जो है वो आता आता ज़्यादा होना शुरू हो रहा है नाजरी बहुत ज़्यादा बारिश की वजह से जो है वो गुलपर शहर में जो है पानी घुस चुका है और ये आप देख सकते हैं आपके सामने नुकसान आप जी दोस्तों चेक कर सकते हैं कि बहुत ज़्यादा बारिश हुई है और काफ़ी सारे जो इलाके हैं खासकर जो गुलपर का इलाका था वहाँ पे पानी जो रोडों पे आ गया दरिया का तो ये आप हाँ देख सकते हैं बहुत ज़्यादा नुकसान भी हुए हैं वहाँ पर तो आपको मैं लाइव दिखा रहा हूँ मैं जी जनाब तुझे सामने दुकान नज़र आनी भी ही। ते ये शबाज़ स्वीट शबाज़ स्वीट एंड बेकर गुलपर ते सकते हो एक और नुकसान ते सामने वो गाँव किसान ने रुड़ी की ओह हो अल्लाह हुआ अकबर अल्लाह हुआ अकबर अल्लाह हुआ अकबर अल्लाह हुबर जया हो गया मेरे साथ क्योंकि हो सी। जी दोस्तों जैसा कि देखा आपने कि बारिश के बाद जो है ए, कुछ नुकसान भी हुए हैं क्योंकि जो बारिश का पानी था वो घरों तक घुस गया और गुलपुर के मकाम पर ज़्यादा नुकसान हुए हैं बाकी जो एरिया थे वो सेफ़ रहे हैं और क्योंकि दरियाओं में काफ़ी ज़्यादा तुमी है तो ये जो मैं आपको दरिया दिखा रहा हूँ ये नालाबान है और यहाँ पे जो तो यानी आप देख सकते हैं कितना बहाव है अभी पानी का तो इसी तरह से तमाम जो दरियाएँ उसी तरह से उनमें तवयनी तो है और उनका भाव तेज़ हो चुका है बाकी है कि ये जो बारिश है बड़ी अच्छी हुई है जी उम्मीद करता हूँ आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा अगर पसंद आया, अगर पसंद आया तो मेरी वीडियो को लाइक कीजिएगा कमेंट्स कीजिएगा और मेरे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करना ना भूलिएगा और बेल आइकन के बटन पर तो लाजमी क्लिक कीजिएगा ताकि आने वाली तमाम वीडियोस आपको मिल सके थैंक यू वेरी मच आपका मिसमान नजम्स अल्लाह हाफिज़